हाँ चलते हैं यहाँ से, ठीक है। उसके बाद फिर सलाम साहब। ये आपकी इस महीने की सैलरी। ठीक है साहब। ठीक है। साहब आज मैं जल्दी जा सकता हूँ? हाँ ठीक है। सैलरी मिली है ना, बच्चों के लिए कुछ मिठाई लेके। ठीक। ठीक। साहब ने आज 10 दिन पहले ही सैलरी दे दी। मेरा क्या है, कोई बात नहीं, गिन लेता हूँ। ये अरे